गई इस लड़के के पास एक बैग नहीं होता और फिर ये अपने पढ़ाई का सामान एक बॉटल कट करके उसमें रखता है और इसकी बहन इसको डांटती है और इसे कहती है कि तुम ऐसा मत करो। और फिर ये रोने लगता है और इसकी माँ इसे देख लेती है और इसके लिए कुछ बनाने की कोशिश करती है। तो कैसे एक लकड़ी से इसके लिए बैग बनाने वाली है, जिसे देखकर आप लोग चौंक जाओगे और बस यही कहोगे क्या बात है। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग भी ऐसे वीडियो देखना पसंद करते तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसे मजेदार वीडियो देखने के लिए। और हम लोग 5K के बहुत ज़्यादा करीब है तो जल्दी से 5K सब्सक्राइबर्स करा दो। तो गाइस ये पूरा हो चुका है। इस पे थोड़ी डिज़ाइन करने के बाद ये बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगेगा और ये अपने बेटे को देती है। बेटा बहुत ज़्यादा खुश हो